दोस्तों हमारे पास एक होम थिएटर है जो कि इसमें लाइन उन नहीं आता है, ठीक है। और लाइन नहीं आता, फिर सबसे पहला काम तो हम लोग इसको लाइन देंगे। लाइन देने के बाद आगे का काम करेंगे। तो पहले इसमें अभी लाइट नहीं आ रहा, जैसा कि आपको मेन कोड में हम सीरीज में लगा कर दिखाते हैं। कोई लाइट नहीं आ रहा, देख लीजिए। स्विच ऑन है तो इसमें लाइट आ नहीं रहा है। तो चलिए इसका आगे का काम करते हैं। तो सबसे पहला काम मेरा रहेगा तार को चेक करना, ठीक है। तार को चेक करेंगे तो तार हमारे हिसाब से सही है, क्योंकि वहाँ सीरीज बल्ब में बल्ब ग्लो कर गया। फिर आगे की देखते हैं इसमें क्या दिक्कत, अंदर शॉर्टिंग लग रहा है। तो चलिए हम आगे देखते हैं इसमें। तो जैसा कि इसमें लाइन तो नहीं आ रहा, अभी ये नट खोल दिया ताकि ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए ठीक है, तो अब इसको हम चेक करते हैं। तो ट्रांसफार्मर तो ठीक लग रहा है, लेकिन पहले ट्रांसफार्मर को भी चेक कर लेते हैं। तो पहला काम मेरा तार चेक करना है। वीडियो लंबा होगा उसके लिए दिक्कत नहीं, लेकिन वीडियो पूरा देखिएगा। पूरा वीडियो देखिएगा तभी समझ में आएगा कोई भी चीज़। आधा अधूरा देखना है तो मत देखिए वीडियो। मीटर कंटिन्यूटी रेंज में है, बीप दे रहा है। तो पहले हम वायर को चेक कर लेते हैं। वायर में कुछ फॉल्ट लग रहा है, बीप नहीं आ रहा है। 0 0 आना चाहिए था। वायर में उतना रेजिस्टेंस चलिए ठीक है, वायर ठीक है, क्योंकि अब आगे कंटिन्यूस कार्बन पकड़े हुए थे। वायर ठीक है। फिर आगे देखते हैं ट्रांसफार्मर का प्राइमरी वाइंडिंग। इसका ये इधर जो हो गया वो प्राइमरी वाइंडिंग है, इसको हम चेक करेंगे। प्राइमरी वाइंडिंग चेक करते हैं। तो प्राइमरी वाइंडिंग मेरा ओके है, कंटिन्यूटी आ रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब सेकेंडरी वाइंडिंग को चेक कर लेते हैं। फिलहाल बिना लाइन के चेक कर लेते हैं, उसके बाद आपको लाइन देकर भी दिखाएंगे सप्लाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो ये मेरा 0 जो होता है 12 का ट्रांसफार्मर इसमें लगा हुआ रहता है। तो ये मेरा निगेटिव हो गया, ये दोनों पॉजिटिव हो गया 12 तो ट्रांसफार्मर भी ओके। तो फिर आखिर के लाइन क्यों नहीं आ रहा है, तो पहले सप्लाई भी देख ले रहा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए इसमें सीरीज में हम दे दिए, इसको एसी रेंज में रख लेंगे, क्योंकि यहाँ पर एसी आउट होता है, ठीक है। तो 5 वोल्ट आ रहा है एक से। मतलब शॉर्टिंग ऐसे कारण वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है। तो पहले हम शॉर्टिंग को हटा लेते हैं, आखिर ये शॉर्टिंग है कहाँ से। शॉर्टिंग कोई ना कोई पीएफ होगा। जैसा कि सप्लाई दिया हुआ है, हम फिलहाल इसको हटा दिए हैं ताकि ट्रांसफार्मर क्लियर चेक करें वोल्टेज आउट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो स्विच ऑन कर लेते हैं। तो 8 वोल्ट आ रहा है, इधर देख ले कितना है। 8 वोल्ट यानी कि ट्रांसफार्मर सही है, ठीक है। कभी से लगे तो 12 वोल्ट आउट करेगा। ट्रांसफार्मर लगा खोल के बाइंडिंग किया हुआ है, तो ट्रांसफार्मर चलिए सही है। फिर आगे हम देखते हैं, पहले सप्लाई दे देते हैं। जहाँ पे सप्लाई जोड़ा हो तो वहाँ जोड़ देते हैं। 3 पॉइंट ये इनपुट है, ठीक है। तो ये जो बीच वाला जो होता है जैसे ब्लैक है, तो इसको हम बीच में जोड़ेंगे। ये ग्राउंड होता है, तो ग्राउंड वाला जो चौड़ा पट्टी होता है उसको हम ग्राउंड मानते हैं। मानते नहीं, वो होता ही है। तो इसको यहाँ पर सोल्डिंग कर दिया। इधर जो है 12 इसको मतलब इधर भी कर सकते हैं, उधर भी सकते हैं। एसी है वो अपना डीसी अपने खुद बना लेगा, माइनस प्लस अपने वो एडजस्टिंग कर लेगा। शॉर्टिंग खोजते आखिर ये कहाँ है। हमको तो लग रहा है कोई ना कोई पीएफ शॉर्ट किया होगा, या तो आईसी शॉर्ट है।
आईसी को चेक कर लेते हैं, इसलिए शॉर्टिंग शो कर रहा है, वोल्टेज वहाँ तक पहुँच रहा है बट आईसी फट चुका है, ब्रंट हो चुका है, देख लीजिए। देखते हैं इसको। तो आईसी शॉर्ट दिखा रहा है, तो आईसी को निकाल देते हैं, दूसरा आईसी चेक कर ले। पीएफ सब को भी चेक कर लेंगे कौन शॉर्ट है। ये तो कंडेंसर ही वीक लग रहा है, लग रहा है, कारण कैपेसिटर को सबसे पहले चेंज करेंगे। कैपेसिटर को चेंज कर दिए, कैपेसिटर फटा हुआ लग रहा है। फिर भी देखते हैं लाइन देखो शॉर्टिंग आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर लाइन आ गया, कैपेसिटर निकाले लाइन आ गया, फिर आईसी उसी शॉर्ट है, फिर आगे के काम करते हैं। और हाँ, लाइन आने के लिए वहाँ तक सप्लाई चेक कर लेंगे, फिर यहाँ पर इधर देखेंगे तो 7805 है, अगर वहाँ पर भी ना आए फिर भी तो पहले 7805 जो ये ट्रांजिस्टर, इसको हम चेक करेंगे यहाँ तक वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो 7805 को लाइन देकर देख लेंगे यहाँ पर 5 वोल्ट आ रहा है कि नहीं, मतलब चेक कर लेना। अगर लाइन फिर भी ना आए तो अभी तो आ चुका है लाइन, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही ग्राउंड है तो इसका ये आउटपुट है, तो 3 वोल्ट दे रहा है, यानी कि ठीक है। कैपेसिटर लगाएंगे तो 5 वोल्ट हो जाएगा, नहीं सॉरी, हाँ 5 वोल्ट मतलब हो जाएगा। कैपेसिटर वीक है, इसको हम चेंज करेंगे। तो कैपेसिटर अगर निकाल लीजिएगा, आपको पता नहीं चलेगा कि हाँ कैसे इसको लगाना है। तो लगाने के लिए कुछ करना नहीं है, तो जैसे यहाँ देखिए जो चौड़ा पट्टी है ये माइनस का है, ये जिधर कुछ नहीं है, मतलब इधर जो मार्क किया हुआ है माइनस का है, ये प्लस का है, ठीक है। इसको हम ऐसे यूज कर लेंगे, ये काम औरत कर लेंगे। ये माइनस है और ये प्लस है, ठीक है। तो जो पट्टी वाला यानी कि माइनस लिखा हुआ रहेगा वो माइनस है, ठीक है। तो इसको हम इसको लगा लेते हैं। ये 35 वोल्ट 47 यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको सोल्डिंग कर लेते हैं। ठीक है, अगले बगले में घूमते रहते हैं, हमरा से के की हमरा दूर जाबे ना करे। राकेश ना हुआ एक बार तक कह दिए हम लोग जाबे नहीं करते हैं दूर, काम तो आता है दूरों के, लेकिन दूर जाबे नहीं करते। हमारा नजदीक में मौजूद आईसी जो ब्रंट है इसको हम निकाल लेते हैं, ठीक है। कैसे निकालना है इसको, इजली पंप के साथ। जैसा कि आपको हम बताया आईसी से शॉर्टिंग था, तो देखिए सीरीज में मेरा बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है और लाइन भी आ गया, ठीक है। चलिए आपको हम दिखा दें, जैसे कि आईसी अभी निकाले हैं, खाली कर दिए यहाँ पे। निम्न चीज रखता ना, जैसे कि आईसी निकाल लिए हैं, तो इसको हम जैसे निकाले वैसे ही डाल लेना है। लाइन को ऑफ कर दीजिएगा, इतना ध्यान रखिएगा। करंट तो नहीं है मारेगा, लेकिन निकाल दीजिएगा, काफी अच्छा रहेगा। चलो बनला ये तो खाऊ के जब